इस 2 रुपए की पेंसिल को आप लाखों रुपए की चीज में बदल सकते हो। इसके लिए आपको इस तरह की पेंसिल ले लेनी है जो मार्केट में 5 रुपए की मिलती है। चाकू या किसी भी चीज की मदद से इसके आगे इस तरह का कट लगा लेना और इसे लाइटर की मदद से इस तरह से आगे से गर्म कर लेना है। इसे आगे से तब तक गर्म करना है जब तक ये पूरी जलकर काली ना पड़ जाए। और चाकू की मदद से इसे छील कर इस तरह से इसके अंदर वाला गोटा बाहर निकाल लेना। और एक ऐसी कोई भी पुरानी केबल लेकर इसे चाकू की मदद से इस तरह से छील लेना है और इसकी एक वायर को पेंसिल की नोक पर इस तरह से घुमा कर अच्छे से अटैच कर देना। और एक इस तरह का स्क्रू होल्डर लेकर इसके अंदर वाले सारे पार्ट्स को बाहर निकाल लेना है जो मार्केट में इजीली 2-3 रुपए का मिल जाता है। और इसके दोनों स्क्रूज को इसके अंदर वाले पार्ट पर ऐसे हल्का हल्का घुमाकर अटका देना और इसे पेंसिल की दूसरी वायर में ऐसे डालकर इसके स्क्रू को बिल्कुल टाइटली कस देना और एक इस तरह की टेप लेकर इसे पेंसिल पर लगाकर इसकी दोनों वायर्स को इस तरह से बांध लेना और एक कॉपर वायर का टुकड़ा लेकर इसके आगे ऐसे डालकर दूसरे स्क्रू को भी बिल्कुल टाइटली फिक्स कर लेना। और अब बारी है इसे चार्जर में लगाकर टेस्ट करने की। और ये लो घर पर ही बनकर तैयार है।